के बारे में बात करूंगी, जो हमारे होम्योपैथिक एक्सपीरियंस डॉक्टर हैं, जिनको 40 साल से भी ज़्यादा प्रैक्टिस करते हुए हो गए हैं। आज ये लोग दूर दूर से इनके पास बीमारियों का इलाज करवाने आते हैं और विदेश से भी बहुत सारे पेशेंट ठीक हुए हैं। तो डॉक्टर साहब का मकसद लोगों की सेवा करना है। तो आज इसलिए वह चाहते हैं कि वह अपने इस एक्सपीरियंस से लोगों को के बीमारियों की इलाज कर सके और उनकी बीमारियों की परेशानियों को दूर कर सके। ठीक है, आज मैं डॉक्टर साहब से एक ऐसी समस्याओं के बारे में बात करूंगी जिसमें 4 में से 1 व्यक्ति परेशान है और कई बार तो ये समस्या इतनी गंभीर होती जा रही है कि ये समस्या सोते हुए लोगों को भी परेशान करती है और उनकी इस नींद खराब हो जाती है। कई बार ये परेशानी इतनी समस्या क्रिएट करती है। तो आज मैं डॉक्टर साहब से इस विषय पर चर्चा करूंगी कि वह जानते हैं कि इसका इलाज कैसे हो सकता है और अगर इसे कैसे हम इस बीमारी को ठीक कर सकते हैं। तो डॉक्टर साहब, क्या सिनोरी का इलाज संभव है और ये कैसे हो सकता है ठीक? होम्योपैथिक ट्रीटमेंट सिम्टम बेस्ड होता है। इसके अलग अलग सिम्टम पे अलग अलग दवाइयाँ हो सकती हैं, लेकिन मैं अपने एक्सपीरियंस से सिर्फ एक ही दवाई आपको बता रहा हूँ जिससे 50% से अधिक मरीजों के ठीक होने की संभावना होती है। दवाई का नाम है सिंकोना ऑफ। ये बाजार से 30 पोटेंसी में गोली में बनवा के ला सकते हैं। डॉक्टर साहब, मेडिसिन को कैसे लेना है, कैसे यूज करना है? ये दवाई दिन में 5 दवा 2-2 गोली खा सकते हैं। ठीक है, ठीक होने के बाद मेडिसिन बंद करनी है क्या? नहीं, इसको लगभग 5-6 महीने से ऊपर दवाई का सेवन करना चाहिए जिससे कि परमानेंट इलाज हो जाए। धन्यवाद डॉक्टर साहब, आपने अपने एक्सपीरियंस से लोगों को शेयर किया। मैं आपसे रिक्वेस्ट करती हूँ कि कमेंट बॉक्स में अपने रिजल्ट को जरूर डालें और यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें।